بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات اور خواتین اسلام، آداب زندگی کا سلسلہ ہم اور آپ سنتے آ رہے ہیں. آج کے درس میں ہم بات کریں گے راستے کے آداب کے سلسلے میں. راستہ آدمی ضرورت کے لیے اپنے گھر سے نکلتا ہے اور اپنی ضرورت پوری کرنے کے بعد اپنے گھر واپس لوٹ کر آتا ہے. تو راستے کے آداب کیا ہیں؟ اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو راستے سے متعلق کیا آداب سکھلائے ہیں؟ ان کا تذکرہ آج کے درس میں ہم اور آپ کریں گے بإذن اللہ انشاءاللہ. سب سے پہلا ادب جس کا خیال آدمی کو رکھنا چاہیے وہ یہ کہ گھر سے نکل کر راستے میں چلتے ہوئے اس کا لوگوں سے سامنا ہوتا ہے، لوگوں کے سامنے سے اس کا گزر ہوتا ہے، لوگوں سے اس کا ملنا ملانا ہوتا ہے، تو غیر شعوری طور پر انسان کا نفس تکبر کا شکار ہو جاتا ہے. اور تکبر کا شکار ہو جانے کے نتیجے میں یہ تکبر اس کی اپنی چال ڈھال میں جھلکنے لگتا ہے، یعنی آدمی متکبرانہ چال چلنے لگتا ہے، اکڑ چال میں ایک اکڑ آ جاتی ہے. اسلامی شریعت یہ ادب سکھاتی ہے کہ آدمی کی چال میں تواضع ہونا چاہیے، عاجزی ہونی چاہیے. عاجزی کا مطلب کیا ہے؟ چال میں عاجزی اور چال میں تکبر کیسے سمجھ میں آتا ہے؟ اس کو سمجھنے کا بہت ہی آسان طریقہ یہ کہ آپ کی عام چال اور راستے کی چال میں فرق نہ آئے. آپ جیسے عام زندگی میں چلتے پھرتے ہیں ویسے آپ چلیں، یہ آپ کی عام چال ہے. لیکن راستے میں آنے کے ساتھ پیر پٹخ پٹخ کر چلنا، آواز پیدا کر کے چلنا، چال میں ایک اکڑ آ جانا، سینہ تان کر ایسے چلنا کہ جو ہے جیسے آپ واقعی معنوں میں دوسروں سے برتر ہیں، بہتر ہیں، یہ وہ چیز ہے جو آدمی خود اپنے نفس کے اندر محسوس کر سکتا ہے. تو اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو پہلا ادب یہ سکھایا ہے کہ راستے پہ چلو تو میانہ روی اختیار کرو، تمہارے درمیان تمہاری چال میں ایک قسم کا تواضع ہونا چاہیے، ایک عام چال جو تمہاری اپنی ہے وہ تمہیں چلنا چاہیے. راستے پر چلتے ہوئے تمہیں جو ہے ایسا نہیں کرنا چاہیے. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ ادب سکھایا. اللہ تعالی نے فرمایا وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَاحَ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَاحَ، کہ راستے میں چلتے ہوئے اکڑ نہ ہو تمہارے اندر، تمہارے اندر تکبر نہ ہو، متکبرانہ چال چلنے سے پرہیز کرو. یہ وہ پہلا ادب ہے جو اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو سکھاتی ہے. یہ چال اللہ تبارک و تعالی کو پسند نہیں ہے. اللہ تعالی نے فرمایا ان اللہ لا يحب كل مختال فخور، اللہ تبارک و تعالی ایسے فخر میں جینے والے اور متکبر انسان کو پسند نہیں کرتا ہے. اس آدمی کو اللہ تعالی کے نظر میں یہ چال ناپسندیدہ بنا دیتی ہے، یہ اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا. تو یہ پہلا ادب تھا جو ہم اور آپ کو اسلامی شریعت نے سکھایا کہ راستہ چلتے ہوئے آدمی کو میانہ روی اختیار کرنی چاہیے. دوسرا ادب راستہ چلنے والے کو جو اسلامی شریعت سکھاتی ہے وہ یہ غض البصر، اپنی نگاہیں نیچی رکھے. آدمی کو چاہیے کہ وہ اپنی نگاہیں نیچی رکھے. کیا مطلب ہے نگاہیں نیچی رکھنے کا؟ بعض لوگ اس کا غلط مفہوم سمجھتے ہیں اور غلط مفہوم سمجھنے کے نتیجے میں اس کو ایک لطیفہ بنا لیتے ہیں، اس میں سے چٹکلے نکالنے لگتے ہیں. وہ یہ کہ بھئی آدمی اگر نیچے دیکھ کر چلے گا تو سامنے جا کر ٹکرا جائے گا. بلکہ بعض لوگ اس قسم کا مسئلہ ایجاد کرتے ہیں، چٹکلے بناتے ہیں کہ ایک مولانا صاحب نظر نیچی جھکائے ہوئے چلے جا رہے تھے، سامنے عورت سے ٹکرا ہی گئے، یا تو دیکھنے سے پرہیز تھا لیکن مولانا تو ٹکرا ہی گئے. اس قسم کے چٹکلے اور مذاق بناتے ہیں. یاد رکھیں اسلامی شریعت کے احکام کو صحیح ڈھنگ سے سمجھنا چاہیے. اسلامی شریعت کا کوئی حکم آپ کے سامنے آتا ہے تو اسے صحیح طریقے سے سمجھنے کی کوشش کریں، نہ کہ اسے آپ ٹھٹا اور مذاق بنائیں.
ये नजर नीची रखने का मतलब ये नहीं है कि आदमी रास्ता चलते हुए सामने ना देखे बल्कि नीचे देखे। इसका मतलब ये होता है कि आदमी की नजर हस्बे जरूरत हर तरफ उठे, लेकिन जब नजर में कोई ऐसी चीज आ जाए जिसका देखना इस्लामी शरीयत की नजर में नापसंदीदा है, जैसे मर्द की औरत पर नजर पड़ जाए, औरत की मर्द पर नजर पड़ जाए, तो फिर आदमी अपनी नजर को फेर ले, अपनी नजर को झुका ले। यह है मतलब नजर नीची रखने का। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली इब्ने अबी तालिब रजी अल्लाह तआला अन्हु को समझाया इसी तफसील के साथ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अली इन्नमा लकल औला वलैसत लकल उखरा, ए अली तुम्हारी पहली नजर मुआफ है, दूसरी नजर का तुम्हें इख्तियार नहीं दिया गया। ये वही बात है। गज़े बसर का मतलब ये नहीं कि आदमी सर झुका के नीचे से चला जाए कि लोगों से टकराता फिरे, कार में निकले तो एक्सीडेंट कर जाए, टू व्हीलर में निकले तो कहीं जाके घुस जाए, ये मतलब थोड़ी है। लोगों ने इसे मजाक बनाया हुआ है, नहीं ऐसा नहीं। अदब यह है कि आदमी अपनी नजरों का तहफ्फुज करे, अपनी नजरें नीची रखे, और जिन चीजों का देखना जायज नहीं है, खास तौर पर मर्द का औरत की तरफ, औरत का मर्द की तरफ, इससे आदमी को परहेज करना चाहिए। आप ये बात याद रखें, औरत के लिए असल हुक्म यह है कि वह घर पर रहे, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा उदीना लकुन्ना अन तखरुजना लिहवाइजिकुन, तुम्हारी जरूरतों के लिए अगर तुम बाहर निकलती हो तो इस्लामी शरीयत ने तुम्हें इसकी इजाजत दी है, लेकिन निकलकर चलते हुए भी यह होना चाहिए कि आती हुई औरत महसूस हो जाती है दूर से ही, मर्द को भी पता चल जाता है, औरत को भी पता चल जाता है, दोनों एक दूसरे से नजर बचा कर चले, एक दूसरे की आंखों में आंखें गाड़ना, एक दूसरे को देखना इस्लामी शरीयत की नजर में नापसंदीदा और नाजायज अमल है। आप नजर नीची करके निकल जाएं, नजर घुमा कर, नजर फेर कर निकल जाएं, ये इस्लामी शरीयत का सिखाया हुआ अदब है। ये हुक्म इस्लामी शरीयत ने मुझको और आपको सूरह नूर के अंदर दिया है। अल्लाह ताला ने मोमिनीन और मोमिनत दोनों को मुखातब करते हुए कुल लिल मुमिनीना यगुद्दु मिन अबसारिहिम, मोमिनीन से कहिए कि वह अपनी नजरें झुका के रखें, और आगे वकुल लिल मुमिनाति यगुद्दुना मिन अबसारिहिन, और मोमिनात मोमिन औरतों से भी कहें कि वह अपनी निगाहों को नीची रखें। यह इस्लामी शरीयत का सिखाया हुआ दूसरा अदब है कि रास्ता चलते हुए अपनी निगाहों का तहफ्फुज करें। मैं यहां मजीद एक बात का इजाफा करना चाहूंगा, बज़ाहिर हुक्म ये मर्द और औरत के बाहम एक देखने, एक दूसरे के देखने से मुताल्लिक है, लेकिन नए जमाने के हालात में जिस किस्म के मुख्तलिफ किस्म के मनाजिर नजर आते हैं, औरतों के अलावा मुख्तलिफ किस्म के पोस्टर, मुख्तलिफ किस्म की चीजें जिनका देखना मर्द के लिए जायज नहीं या जिनका देखना औरतों के लिए जायज ना हो, ऐसी चीजों से भी अपनी नजरों को बचा के रखना यह रास्ते के आदाब में और अपनी निगाह नीची रखने के हुक्म में दाखिल है। हम और आपको याद रखना चाहिए। तो मालूम यह हुआ कि एक अदब यह भी है कि रास्ता चलते हुए आदमी अपनी निगाहों का तहफ्फुज करे, यानी ऐसी किसी चीज को ना देखे जिस चीज का देखना इस्लामी शरीयत की नजर में नाजायज और नापसंदीदा करार पाता है। यह दूसरा अदब है जिसका हम और आपको ख्याल रखना चाहिए। तीसरा अदब यह है कफुल अदा, रास्ते में चलते हुए हम दूसरों को तकलीफ न दें, अपनी तकलीफ से लोगों को महफूज रखें। यह बड़ा अहम अदब है, आमतौर पर इसका ख्याल लोग नहीं रखते हैं कि हम अगर रास्ता चल रहे हैं हमारे बराबर दूसरों का भी हक है इस रास्ते पर, हम चल रहे हैं तो हमारे साथ दूसरों का भी इस रास्ते पर हक है। ये नहीं कि अगर मैं ताकतवर हूं, मैं ज्यादा साहिब इख्तियार और इख्तदार हूं, या फिर ये कि मैं ज्यादा जवान हूं, या मेरी तबीयत में हिम्मत हौसला टकरा जाने, लोगों से टकरा जाने का एक जज्बा है, तो मैं समझूं कि मेरा हक रास्ते पर है। नहीं, रास्ते पर सबका हक है। तो चलते हुए इसका ख्याल रखें कि आपकी वजह से किसी को तकलीफ ना हो, और तकलीफ कई किस्म की हो सकती। एक तो ये कि आप चलते हुए लोगों को धक्के देते हुए जाएं, भीड़ भाड़ के इलाके में जा रहे हैं लेकिन आप धक्के देते हुए जा रहे हैं, जैसे आप अपनी जरूरत के लिए निकले, सामने वाला भी अपनी जरूरत के लिए निकला है, इसका आप ख्याल रखें। दूसरा यह कि आप सवारी पे अगर निकल रहे हैं तो चाहते हैं कि सब लोग रास्ता आपको दे दें और आप किसी को रास्ता ना दें, आप चलते हुए लोगों को अपनी सवारी के जरिए तकलीफ दें, यह नापसंदीदा है। और उसके साथ साथ रास्ता चलते हुए खाते पीते जो चीजें, जिन चीजों का फेंकना रास्ते में तकलीफ दह होता है, लोगों के लिए तकलीफ का बाइस बन सकता है,
ऐसी कोई चीज रास्ते पे ना गिराएं, यानी अपनी तरफ से किसी को तकलीफ ना होने पाए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह अदब हमें सिखाया उस हदीस में, जिसमें नबी अलैहि सलातु वसलाम से सहाबा ने रास्ते पर बैठने की इजाजत तलब की, यानी रास्तों के किनारे पर जरूरत पर बैठने की इजाजत तलब की। नबी ने मना फरमाया, लोगों ने कहा कि अल्लाह के नबी नहीं, बैठे बगैर कोई चारा नहीं, बैठना पड़ता है, जरूरत पड़ती है। तो अल्लाह के नबी ने कहा अगर ऐसा है तो फिर तुम्हें कुछ आदाब का ख्याल रखना पड़ेगा, उनमें से एक अदब कफ्फुल अदा, अपनी तकलीफ से लोगों को बाज रखो। तुम रास्ते के किनारे हो लेकिन रास्ते पर चलने वालों को तकलीफ नहीं होनी चाहिए, इसका ख्याल रखो। और मजीद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह अदब हमें सिखाया उस हदीस में, जिसमें नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सदके की अलग अलग शक्लें बतलाई कि किसी आदमी को काम करना नहीं आता, तस्ना अली अखरा, उसे काम करके दे दो, यह भी सदका है। किसी का बोझ उठा के दे दो, यह भी सदका। सदके की मुख्तलिफ शक्लें गिनाते गिनाते नबी अलैहिस्सलाम ने आखिर में एक बात कही, तकुफुन्नास शर्रक, तकुफु अनिन्नास शर्रक, लोगों से अपने शर को रोक लो, यानी तुम्हारी तरफ से लोगों को कोई नुकसान ना हो, यह खुद भी एक सदका। तो रास्ता चलते हुए हमें इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि हमारी वजह से किसी को कोई तकलीफ ना होने पाए, इसका हम और आप ख्याल रखें। यह भी इस्लामी शरीयत का सिखाया हुआ एक अदब है। रास्ते के आदाब में से एक और अदब और बड़ा अहम अदब है जो इसी से मिलता जुलता है, और वो ये है कि रास्ते से तकलीफ दे चीजों को हटाया जाए। हम तकलीफ नहीं दे रहे लेकिन हमसे पहले किसी नादान ने या अल्लाह ताला की तरफ से कोई जानवर वगैरह या कभी दरख्त अपनी टहनी रास्ते की तरफ झुका दे, कोई भी ऐसी चीज जैसे रास्ते पे आप पत्थर पड़ा हुआ देख रहे हैं, या रास्ते पे आप मेघ कीले वगैरह पड़े हुए देखते हैं, या फिर रास्ते पे कोई भी गड़ा या आप कोई भी ऐसी चीज देखते हैं जिससे लोगों को तकलीफ हो सकती है, आप रास्ते से तकलीफ दे चीज को हटाइए। हत्ता के रास्ते में अगर गंदगी है और लोगों को, पैदल चलने वालों को गंदगी तकलीफ पहुंचा सकती है, खुद हटाएं या अपना पैसा देकर हटाने वालों से हटवा दें। बहरहाल रास्ते से तकलीफ दे चीज को हटाना यह भी रास्ते के आदाब में से एक बड़ा अहम अदब है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात बयान फरमाई कि पिछली उम्मतों में से एक आदमी एक रास्ते से गुजर रहा था तो उसने देखा कि एक दरख्त की टहनी रास्ते की तरफ झुकी हुई। अब रास्ते पर झुकी हुई टहनी रास्ते से चलने वालों के सर से टकराएगी, तकलीफ देगी, तो उसने उस टहनी को काट दिया। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, फशकर अल्लाह ला फगफर ला, अल्लाह ताला ने उसके इस अमल को इतना पसंद किया, उसकी कदरदानी की कि अल्लाह ताला ने उसके बदले उसकी मगफिरत फरमा दी अल्लाह ताला ने। सुभान अल्लाह, ये जो अमाल हैं इन अमाल की अहमियत को हमें समझना चाहिए कि रास्ते से तकलीफ दह चीज, किसी भी किस्म की तकलीफ देने वाली चीज को रास्ते से हटा देना यह हमारी जिम्मेदारी है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, इमातुल अदा अन तरीक सदका, रास्ते से तकलीफ दे चीज को हटाना एक सदका है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल ईमान बिदउ व सबउन शोबा, ईमान के 60 से ज्यादा या 70 से ज्यादा शोबे हैं। सबसे आला दर्जा ला इलाहा इल्लल्लाह का है, वो अदना उसका कमतर शोबा दीन का यह है, इमातुल अदा अन तरीक, रास्ते से तकलीफ दे चीज को हटाया जाए। तो रास्ते के आदाब में इस्लामी शरीयत का सिखाया हुआ यह भी एक अदब है कि हम और आप इस बात का ख्याल रखें कि रास्ते में हम और आप कोई भी तकलीफ दे चीज देखें जिससे हमारे बाद किसी को भी तकलीफ होती है तो उसको हटाने की कोशिश करें। इस्लामी शरीयत ने मुझको और आपको रास्ते के जो आदाब सिखलाए हैं उनमें से एक अदब यह भी है कि हम रास्ते पर चलते हुए लोगों के सलाम का जवाब दिया करें, लोगों के सलाम का जवाब दें। हम रास्ते पर बैठे, रास्ते के किनारे खड़े हैं या रास्ते पर चल रहे हैं, सामने से गुजरने वाला अगर हमें सलाम कर रहा है तो सलाम का जवाब दें, चाहे वो छोटा हो के बड़ा हो, साहिब हैसियत हो के कम हैसियत का आदमी हो, वो आपसे ज्यादा बड़ा इल्म वाला हो के छोटा हो, वो आपसे ज्यादा ओहदे और मर्तबे में बड़ा हो के छोटा हो, आप उसके सलाम का जवाब दें। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी हदीस में जिसमें सहाबा ने रास्ते के किनारे बैठने की इजाजत तलब की अपनी जरूरत के लिए, तो नबी अलैहिस्सलाम ने रास्ते के हुकूक गिनाते हुए कहा, रद्दुस सलाम, सलाम का जवाब देना पड़ेगा।
तो इस्लामी शरीयत का सिखाया हुआ यह अदब है कि आदमी को चाहिए कि वह आदमी रास्ते पर चलते हुए आते जाते लोगों के सलाम का जवाब दे, कते नजर इससे कि आदमी को उसकी पहचान हो कि वह कौन है, जाना पहचाना है या अनजान है, लेकिन सलाम अगर कर रहा है तो उसका जवाब आदमी को देना चाहिए। रास्ते का एक अदब यह भी है, नबी अलैहिस्सलाम ने उसी हदीस में जिसमें सहाबा ने पूछा अल्लाह के नबी हमें रास्ते पे बैठने की जरूरत पड़ती है, हमें इजाजत दीजिए, तो नबी अलैहिस्सलाम ने यह बात बयान फरमाई, कहा कि नेकी का हुक्म देना पड़ेगा, बुराई से रोकना पड़ेगा। यानी आप रास्ते पर चल रहे हैं, कोई भी अच्छाई को बताने का मौका मिल रहा है बताएंगे आप, और कोई भी बुराई होते देख रहे हैं उस बुराई से रोकने की आप कोशिश करेंगे। नेकी का हुक्म देना और बुराई से रोकना, इसका हम और आपको रास्ते पर भी ख्याल रखना चाहिए, इसलिए कि समाज घरों के बाद सबसे ज्यादा रास्तों पर ही नजर आता है, और समाज में बुराइयों को अगर कंट्रोल करना है, नेकियों में इजाफा करना है, तो अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर का फरीदा अंजाम देना पड़ेगा, और यह रास्ते पर भी हम और आपको होना चाहिए। अलबत्ता यहां यह बात जरूर होगी कि आपसे यह जरूर शरीयत इस्लामिया कहेगी कि इनकारे मुनकर के अपने दराजात हैं, आपकी ताकत है, अल्लाह ताला ने आपको इख्तियार दिया है, साहिब इख्तियार है आप, तो अपने इख्तियार से मुनकर को हटा दीजिए। अगर आपका इख्तियार नहीं चलता लेकिन जबान से आप मुनकर से रोक सकते हैं, अपनी जबान को इस्तेमाल कीजिए, उस मुनकर से रोकिए, और अगर यह भी नहीं हो सकता तो कम से कम दिल से बुरा जानिए, लेकिन इनकारे मुनकर का मामला होना चाहिए। मैं आपको यह बात बताना चाहूंगा कि अभी पिछले दिनों एक वीडियो क्लिप देखने का मौका मिला, सरे बाजार एक आदमी ने एक औरत को चाकू मारा, वो शुरू में मारने की कोशिश कर रहा है तो कामयाब नहीं हो रहा है, अतराफो अकनाफ लोग खड़े, अगर दो लोग भी अगर उसकी तरफ दौड़ पड़ते या उसको जो है धक्का मार देते तो वो उस औरत को कत्ल नहीं कर पाता, लेकिन हमने देखा अंजाम ये हुआ कि घरों के दरवाजे लोग झांक झांक के देख रहे हैं, कोई आगे बढ़ नहीं रहा है, और सब लोगों के सामने वो आदमी उस औरत का कत्ल करके दंदनाता हुआ वहां से निकल गया। इस्लामी शरीयत कहती है कि आप रास्ते पे निकलते हैं, आप अगर कोई मुनकर देख रहे हैं और आप रोक सकते हैं जबान से तो रोकें, और इख्तियार रखते हैं तो आप अपनी कुव्वत इस्तेमाल करें। माने आप एक आदमी दूसरे को बिला वजह मार रहा है या बवजह मार रहा है, लेकिन कत्ल करने का तो हक नहीं हो सकता उसे, ऐसी सूरत में चार छह लोग एक साथ टूट पड़ेंगे तो क्या होगा, मसला तो खत्म हो सकता है। लोग यहां यह समझते हैं कि पराए पंगे में हम टांग क्यों अड़ाएं, नहीं ऐसा नहीं, इस्लामी शरीयत कहती है कि रास्ता चलते हुए नेकी का हुक्म देना और बुराई से रोकना यह आपकी जिम्मेदारी है, और हस्बे इस्तिताअत आपको यह काम करना चाहिए, यह आपके ईमान का तकाजा है। रास्ता चलने के आदाब में से एक अदब यह भी है कि जो आदमी रास्ता भटक जाए उस आदमी को रास्ता दिखाया जाए। जरूरी नहीं कि आदमी रास्ता भटक कर आए, कई मरतबा रास्ता तलाश करता हुआ आता है, एड्रेस पूछता हुआ आता है, पता मालूम करता हुआ आता है, अगर आप ये कर सकें खुद उसे उसकी मंजिल तक पहुंचा दें बहुत अच्छी बात है, और अगर मंजिल तक नहीं पहुंचा सकते तो रहनुमाई जरूर कर दें। कई मरतबा आप सवारी पर जा रहे हैं, लोग इशारा करते हैं, रोकिए अपनी सवारी और उसकी जरूरत पूछिए क्या है, वो आदमी कहीं रास्ता उसका मालूम करना चाह रहा है, बताइए उसे रास्ता कहां है। कई मरतबा लोग परेशान रहते हैं लेकिन लोग सही से बताते नहीं, जहमत उठाना गवारा नहीं करते। नबी अलैहिस्सलाम ने रास्ते के आदाब में से यह भी अदब बयान फरमाया, कहा कि आदमी को चाहिए कि दल्लु तरीक, आदमी को रास्ता बताना चाहिए, दल्लु तरीक सदका, कि किसी को रास्ते की रहनुमाई कर देना भी सदका है, यह नबी अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया। हाजिरीन गिरामी कद्र, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रास्ते के जो आदाब सिखाए उनमें से एक अहम अदब यह भी है कि अगर कोई औरत रास्ते पर चलती है तो औरतों से मुतालिक एक अदब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी सिखाया है कि मर्दों के शाना बशाना टकराते हुए, कांधों से कांधे मिलाते हुए औरतें न चला करें। आप जरूरत के लिए निकल रही हैं तो निकलें, लेकिन रास्ते पर चलते हुए नबी अलैहिस्सलाम ने कहा अलैकुन्न बिहाफाति तुरुक, रास्तों के किनारों पे चला करो, रास्तों के किनारों पे चला करो। नबी अलैहिस्सलाम ने खवातीन को खास तौर पे हुक्म दिया,
سبحان اللہ آج اگر ہم اپنی مارکیٹوں کی صورتحال دیکھ لیں خواتین جس طرح چلتی ہیں مرد شرما جائے کہ کیسے اس بھیڑ میں داخل ہو کیسے نکلے عورتیں اس قدر زیادہ بے لگام دندناتی ہوئی بازاروں میں گھومتی ہیں یہ راستے کے آداب نہیں یہ اسلامی شریعت کا سکھایا ہوا ہے ادب نہیں ہے آپ مارکیٹ جا رہی ہیں جائیے لیکن حسب ضرورت جائیے بقدر ضرورت جائیے لیکن جاتے آتے ہوئے راستے میں راستے کا کنارہ حصہ پکڑے رہیے درمیان میں مردوں کے شانہ بشانہ ٹکراتے ہوئے چلنا اسلامی شریعت کا سکھایا ہوا یہ ادب نہیں ہے اور خاص طور پر اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ راستہ چلتے ہوئے ہم اور آپ لوگوں کی جان اور ان کے مال کے ذمہ دار ہیں ہم اور آپ تیزی سے جائیں کسی کی پر کے رکھے ہوئے سامان پر لات لگ جائے یا ہم اپنی سواری سے جائیں ٹکرا جائیں کسی کی جان کا نقصان ہو جائے کسی مال کا نقصان ہو جائے تو ہم ذمہ دار ہوں گے تو یہ ایک ادب یہ بھی ہے کہ راستہ چلتے ہوئے دوسروں کی جان ان کے مال کی حفاظت کی بھی ہم اور آپ کو فکر کرنی چاہیے یہ کچھ آداب ہیں جو نبی علیہ السلام نے ہم اور آپ کو سکھائے ہیں تو آج کے درس میں ہم نے راستے کے آداب سے متعلق بات سنی اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالی مجھ کو اور آپ کو راستوں کے ان آداب کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین